नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम एक ऐसे इंटरेस्टिंग और थोड़ा अनयूजुअल टॉपिक पर बात करेंगे, एक्यूट रीनल फेलियर और हिकअप। मतलब किडनी की प्रॉब्लम और हिचकी का क्या कनेक्शन है, चलिए समझते हैं। सबसे पहले एक्यूट रीनल फेलियर या एक्यूट किडनी इंजरी तब होती है जब किडनी अचानक अपना काम करना बंद कर देती है, जैसे ब्लड फिल्टर करना, टॉक्सिक निकालना। इस टाइम बॉडी के अंदर वेस्ट प्रोडक्ट जमा होना स्टार्ट हो जाता है, जिससे हम यूरेमिया बोलते हैं। और इस यूरेमिया की वजह से पेशेंट को हिकअप आना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि यह टॉक्सिन डायफ्राम, जो हमारी ब्रीदिंग की मेन मसल है, को इरिटेट कर देती है। रिजल्ट हिचकी। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई एक्यूट रीनल फेलियर की। अब हम बात करेंगे क्रोनिक रीनल फेलियर की, जो कि हमारे हिकअप से किस प्रकार से कनेक्टेड है। क्रोनिक किडनी फेलियर एक ऐसी कंडीशन है जिसमें किडनी धीरे धीरे अपना काम करना छोड़ती है। यह एक स्लो प्रोसेस है, मंथ या ईयर लग जाते हैं। जब किडनी टॉक्सिन फिल्टर नहीं कर पाती, मेटाबॉलिक वेस्ट ब्लड में इंक्रीज हो जाता है। ये कंडीशन अगेन इरिटेट डायफ्राम और हिकअप स्टार्ट हो जाता है। इट इज अ सरप्राइजिंग simple hiccup can actually be a link with a chronic issue. एक्यूट रीनल फेलियर की वजह से हिकअप होना एक रेड फ्लैग साइन हो सकता है। इसका मतलब किडनी स्ट्रेस में है। अगर किसी को हिकअप के साथ नोजिया, स्वेलिंग या यूरिन आउटपुट कम हो रहा है, तो तुरंत डॉक्टर को दिखाइए। साइन एंड सिम्टम। क्रोनिक किडनी डिजीज के पेशेंट में हिकअप के साथ और भी सिम्टम दिखाई देते हैं, जैसे हाई बीपी, स्वेलिंग इन अ लेग, एनीमिया, वीकनेस और यूरिन में चेंज। आपको क्या करना चाहिए? अगर आपको क्रोनिक किडनी प्रॉब्लम के साथ फ्रीक्वेंटली हिकअप है, अपने नेफ्रोलॉजिस्ट को जरूर बताइए। कभी कभी सिंपल मेडिसिन हेल्प कर सकती है, बट कभी कभी डायलिसिस एडजस्टमेंट या डाइट मॉडिफिकेशन जरूरी होता है।